दोस्तों, क्या कभी आपने देखा है कि एक छोटी सी चिड़िया, एक नन्ही सी चिड़िया को कभी चील की ऊंची उड़ान को देख करके डिप्रेशन में जाते हुए कभी देखा है आपने? नहीं ना, क्योंकि वो अपने अस्तित्व में मस्त रहती है। मगर इंसान की ऊंची उड़ान देखकर बहुत जल्दी चिंता में आ जाते हैं कि वो मुझसे आगे कैसे, उसकी उड़ान मुझसे ऊपर क्यों, वो मुझसे नीचे क्यों नहीं। यही भाव रहते हैं। इसलिए कहते हैं कि तुलना से बचें और खुश रहें।